वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद हो सब खैरियत से होंगे। आज लोगों को मैं बताऊंगा कि आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जो करते हैं ना, ज़्यादा लोग वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं मगर उसका जो आवाज़ है ना, जैसे कि मैं करता हूँ, इसका साउंड नहीं जा पाता। तो वो साउंड आप कैसे ओपन करें? आपने सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक करना है, उंगली रख के इसको प्रेस करना है, इस तरह का सेटिंग आ जाएगा। ठीक है, ये देखो ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग, ये देखो रिकॉर्ड साउंड। ठीक है, इस पर आपने इधर नॉन शो होगा आपके वाले में ना, आपने माइक्रोफोन ऑडियो पर करना है। ठीक है, आपने इस पर किया, ये तो हो गया। फिर आपको कोई वो आता है ना कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो, कोई चीज़ की वीडियो बनाते हो या कोई कुछ भी करते हो, तो इधर आप लोगों को ये ऑप्शन दिखाई देता है कि जैसे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपने लगाया है, कोई बीच में मैसेज करता है व्हाट्सएप पर, आपको ऊपर नोटिफिकेशन शो होता है। अगर आप चाहते हैं कि मुझे वो नोटिफिकेशन जो है ना वो शो ना हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में, स्क्रीन रिकॉर्डिंग जब आप लगा रहे हो ना उसके दौरान आपको शो ना हो, ये आप लोगों का ऑफ होगा, आप लोगों ने ये ऑन करना है। ठीक है, फिर इसकी पिक्चर की क्वालिटी जो होती है ना, जैसे कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो हाई क्वालिटी में करते हो या लो क्वालिटी में करते हो, ये आप लोगों पर डिपेंड करता है। अगर लो क्वालिटी में करते हो तो ये वाला प्रेस करना है, हाई में करते हो तो ये वाला करना है। ठीक है, बस सिंपल सी आपने ये सेटिंग करना है, जिस मोबाइल में भी हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर इस तरह क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद प्रेस करना है, बस आप लोग इधर सेटिंग पे आ जाओगे।